एक खूबसूरत गांव में, जहां सब्ज वादियों की लहरें लहराई हुई थी, एक प्यारी लड़की रहती थी जिसका नाम छोटी बूंद था। उसने एक खूबसूरत टोपी और फूलदार लिबास पहना हुआ था और गांव में सबकी पसंदीदा थी क्योंकि वो बहुत मेहरबान और नर्म दिल थी। हर दिन बूंद अपनी सफेद नर्म भेड़ों को चरने के लिए चरागाह ले जाती थी। एक रोशन सुबह छोटी बूंद अपने भेड़ों के साथ बाहर निकली और उन्हें नदी के किनारे सब्ज वादी में चरने के लिए ले गई। भेड़ें खुशी खुशी मीठे सब्ज घास को चरती थीं। बूंद खुशगवार लहजे में गाती रही और अपनी प्यारी भेड़ों पर नजर रखती रही। जब सूरज आसमान पर बुलंद हुआ, बूंद ने एक खूबसूरत तितली को देखा जो उसके करीब से परवाज कर रही थी। तितली के रंगीन परों से मुतासिर होकर बूंद ने इसके पीछे पीछे चलना शुरू कर दिया। तितली ने चमकदार रंगों से जादुई रास्ते पर बूंद को ले जाने का अमल शुरू कर दिया। बूंद तितली की खूबसूरती में इतनी महव हो गई, उसे एहसास नहीं हुआ कि वो अपनी भेड़ों से बहुत दूर जा चुकी है। जब बूंद ने वापस आना चाहा, तो उसे अपने भेड़ कहीं नजर नहीं आए। वो उधर उधर तलाश करने लगी, लेकिन भेड़ों का कहीं नामो निशान न था। दिल शिकस्ता होकर बूंद एक बड़े पत्थर पर बैठ गई और रोने लगी। इसे अपने भेड़ों की तलाश के बारे में परेशानी थी, लेकिन इसे समझ नहीं आ रहा था कि कहां से शुरू करे। इतने में एक दानिशमंद परिंदा जो करीब के दरख्त पर बैठा था बोला, आओ हो छोटी बूंद, क्या बात है? मैंने अपनी भेड़ों को खो दिया है, बूंद रोते हुए बोली। मैंने एक तितली का पीछा किया और अब मुझे वो कहीं नहीं मिल रही है। परिंदे ने सोचते हुए अपने पर फड़फड़ाया। परेशान ना हो मेरे अजीज, भेड़ें अक्सर इकट्ठी रहना पसंद करती हैं। मैं तुम्हें तलाश करने में मदद करूंगा। दानिशमंद परिंदे की मदद से बूंद ने उधर उधर तलाश की। परिंदा आसमान पर अलिफाड़ता रहा और छुपे हुए हिस्से में भेड़ों को देख लिया। यहाँ हैं, परिंदे ने नीचे से पुकारा। बूंद के दिल ने खुशी से धड़कना शुरू कर दिया और उसने परिंदे की समत पर चलना शुरू किया। वाकई वहां उसकी भेड़ें खुशी खुशी घास चर रही थीं। बूंद ने फौरन उन्हें इकट्ठा किया और हर एक को मोहब्बत से गोद में उठाया। तुम्हारा बहुत शुक्रिया, बूंद ने दानिशमंद परिंदे से कहा। मैं वादा करती हूँ कि अगली बार मैं ज्यादा एहतियात करूंगी। परिंदे ने दानाई से सर हिलाया। याद रखो छोटी बूंद, हमेशा अपने प्यारे चीजों के करीब रहो। इस दिन के बाद छोटी बूंद ने अपनी भेड़ों पर पूरी तवज्जो दी और कभी भी कुछ उसे उनसे दूर नहीं कर सका। और यूं अपने भेड़ों को महफूज रखकर बूंद ने उन्हें अपनी मोहब्बत और देखभाल के साथ पालना जारी रखा और दानिशमंद परिंदे की मदद के लिए दिल से शुक्रगुजार रही। और सब खुशी खुशी जिंदगी गुजारने लगी।